फिलहाल सिर्फ रिंग लाइट चालू है, एंजल है जिसे हम लोग बोलते हैं। हेलो गाइस, सो वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी शाम के 6:30 बज रहे और मैं थोड़ा अभी रेडियम वाले के पास जा रहा हूँ। मेरा रेयर नंबर प्लेट टूट गया है तो वो बनाने को जा रहा हूँ। और ये सामने जो आपको एक ही मिरर दिख रहा होगा, वो एक मिरर का एक्चुअली थ्रेड निकल गया है, मतलब थ्रेड क्या बोलते हैं उसको, ख़राब हो गया है। तो मैंने बेटर उसको निकाल ही दिया, वो उसमें अटक जाएगा तो उससे अच्छा वो निकाल दिया मैंने। ये हम लोग अभी उल्लासनगर में आ गए। उल्लासनगर 4 नंबर है ये। बहुत लोगों को पता भी होगा, उल्लासनगर तो बहुत फेमस है डुप्लीकेट चीज़ों के लिए। तो कुछ भी लेना हो डुप्लीकेट, यहाँ आ जाओ, बस मिल जाएगा आपको। मैं वो रेडियम वाले के पास जाके आया तो मेरा फ्रंट नंबर प्लेट जो है वो IND का है, इंडिया का जो ऑफिशियल नंबर प्लेट रहता है वो है। तो मुझे पीछे का भी वो सेम बनाना था तो उसको ऑर्डर देना पड़ा। तो मुझे कल शाम 6 बजे वो नंबर प्लेट मिलेगा। तो आज तो मिल नहीं पाया तो कल ही लगाऊंगा मैं अभी। अभी मैं जस्ट आया घर पे। नंबर प्लेट का मैंने तो आपको बता दिया। अभी ये जो रिंग लाइट दिख रहा है मैंने इंस्टॉलेशन ऑलरेडी कर लिया है। तो ये जो आप दिख रहे हैं यहाँ पे जो डबल टेप है पीछे के साइड, उससे मैंने लगाया था और उसके ऊपर मैंने फेविक्विक डाल दिया। और उसके साथ डबल टेप आता नहीं है साथ में, अपने को अलग से लगाना ही पड़ता है। और ये जो वायर दिख रहे हैं आप, रेड और वाइट पॉजिटिव नेगेटिव है, तो वो कनेक्ट करने पड़ते पीछे। तो मैं बताता हूँ आपको। पहली बात, इंस्टॉलेशन के लिए अपने को जो ये LED रहता है, वाइट LED, उसका पीछे सॉकेट ढूंढना पड़ता है अपने को। तो उसका सॉकेट मैंने ढूंढा था। यहाँ पे 2 सॉकेट है, तो शायद हो सकता है आपकी गाड़ी में कुछ अलग कलर का सॉकेट हो। तो मेरी गाड़ी में तो रेड कलर का है दोनों साइड, यहाँ पे देख सकते हो, पर यहाँ पे एक ग्रीन है। हाँ, तो ये जो रेड कलर का सॉकेट दिख रहा है ये वाला, तो उसमें मैंने ये जो 2 वायर दिख रहा है वो रिंग लाइट का है, एंजल आई का लाइट वायर है वो। तो वो लाके सॉकेट खोल के मैंने उसमें ही वायर डाल दिया है अंदर। तो सिर्फ क्या करने का है, वायर अंदर डाल के सॉकेट फिर से जॉइंट करके अपने को उस पर टेप लगा देने का है। क्योंकि वो थोड़ा एक्स्ट्रा वायर आने की वजह से वो थोड़ा लूज़ बैठता है, तो वो ना निकले इसलिए एक्स्ट्रा टेप लगा देने का। बस अभी मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ।